ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الحياء شعبة من الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگ اور دوستو اللہ رب العزت کا بہت بڑا کرم اور احسان کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا. تمام نعمتیں اللہ ہی کی طرف سے, کسی اور کی طرف سے نہیں. کسی نعمت کا کوئی مالک نہیں ہے, اللہ ہی مالک ہے. جب چاہے لے سکتے ہیں, جب چاہے دے سکتے ہیں. اور یہ ساری نعمتیں فیکٹریوں میں نہیں بنتی. بہت ساری نعمتیں ایسی ہیں جو اللہ ہی بناتے ہیں, اس کی طاقت اللہ ہی دیتے ہیں ان نعمتوں میں. مثلاً آنکھ, ہاتھ, پاؤں وغیرہ یہ سب مشہور ہے, تو کارخانوں میں آنکھیں نہیں بنتی. ایسے بہت سارے نعمت جو کارخانے عاجز ہے, ہسپتالیں عاجز ہے, صلاحیت والے عاجز ہو گئے, مشینری عاجز ہو گئی, تو ایسی نعمت اللہ نے دی ہے. ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ایمان کی ہے. اور ایمان, جیسے گزشتہ جمعوں میں باتیں بتائی گئی کہ ایمان خالی بولنے کا نام نہیں ہے. ایمان کی بہت ساری شاخیں ہیں کہ کھانا ایک چیز سے نہیں بنتا, بہت ساری چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. ایسے کپڑا بولنے سے کپڑا نہیں بن جاتا, کپڑا بھی بننے کے لیے اور انسان کے بدن پر اچھے طریقے سے آنے کے لیے بہت ساری محنت ہے. ایسے ایمان خالی ایک لفظ کا نام نہیں, ایک جملے کا نام نہیں. ایمان کی شاخیں, ایمان کی ایک بڑی شاخ حیا ہے. حیا حدیث میں ہے, آپ نے فرمایا ایمان کا حصہ ہے حیا. حیا ایمان کے حصے میں سے. آدمی ایمان میں ادھورا ہے جس میں حیا نہیں. حیا کے بغیر آدمی ایمان میں ادھورا ہے. جب مردوں میں حیا کی اتنی بڑی فضیلت ہے اور اتنی بڑی تاکید ہے, حیا کا ہونا مومن میں ہونا لازم ہے, اتنی تاکید ہے, تو عورتوں میں حیا کی کتنی ضرورت ہوگی. اور عورتوں میں اللہ تعالی نے حیا ویسے بھی زیادہ رکھی ہے, لیکن ماحول نے عورتوں کی حیا کو آزاد کر دیا, اڑا دیا اور یعنیت دکھا دیا. تو سیرت میں مردوں کی حیا کا تذکرہ بہت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس میں حیا نہیں ہے, جس میں حیا کی غیرت نہیں ہے, غیرت حیا کی قسم, وہ مومن نہیں ہے. لا غیرت لا ایمان لمن لا غیرت لہ, جس میں غیرت نہیں ہے وہ مومن نہیں. پھر آپ نے فرمایا بنی آدم کی اولاد میں سب سے زیادہ حیا والا میں ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں انا اغیر ولد بنی آدم, روایت میں سب سے زیادہ حیا والا بنی آدم کی اولاد میں, آدم کی اولاد میں میں ہوں. مردوں کی حیا کی بات. پھر آپ نے فرمایا واللہ اغیر منی, اور میرا رب مجھ سے زیادہ حیا والا. نبی فرماتے ہیں میرا رب مجھ سے زیادہ حیا والا, یعنی نبی سے بھی زیادہ.
नबियों का रब है तो रब की हया भी अलग किस्म की। बेहयाई की बातें, बेहयाई की चीजें, बेहयाई के तरीके, बेहयाई के बोल अल्लाह को पसंद नहीं है, तो नबी को कैसे पसंद होंगे? नबी को कैसे पसंद? तो हया ईमान का बड़ा हिस्सा है। और हया खाली पर्दे को नहीं कहते कि हया औरतों के लिए है, पर्दा कर लो ये हया हो गया। खाली हमने इसको हया समझी है कि गाली ना बोलो हया हो गई, पर्दा कर लो औरतें कि ये हया हो गई। हर चीज में हया है, जैसे हर चीज में अदब है ऐसे हर चीज हया से कि आदमी बातें करे तो उसकी जुबान को हया के साथ रखे, बेबाक न बना रहे। आपने अपने आंखों से देखे तो आंखों को बाहया रखे, आंखों से बेशर्मी की चीजें न देखे, बेशर्मी की जगहों पर न जाए ताकि आंखें बेशर्म न बन जाए। आंखों में हया होती है, लोगों की आंखें उठती नहीं है जो बाहया है। किसी के बारे में देखता है अपनी जिंदगी में एक मरतबा में आसमान की तरफ नहीं देखा, अपने रब से ऐसी शर्म करते थे, मुझे मेरे सर रब से शर्म आती है, तो आसमान नहीं देखा अपनी जिंदगी में। रब से ऐसे है तो रब से हया क्यों? कि रब के सामने खड़े होके आदमी की पूछ परछ होने वाली है, जवाब देने के लिए। कहीं उस वक्त मेरी जिंदगी की बेहयाई की बातें खुल न जाए और रब का रौब, रब का दर, रब का खौफ तो आदमी डर जाए, हया जाए। जैसे हुजूर अलैहिस्सलाम की सेहत में कि आपके रौब और आपकी वजह से आपके हया साहब ऐसी करते थे कि आपको टिकटिकी लगाकर देख नहीं सकते थे, साहब आंखें झुका लेते। तो मर्दों की हया की यह सिफत है कि दीनदार लोग, ईमान वाले लोग, अपने रब की इताअत करने वाले लोग, अपने नबी को सच्चा हक मानने वाले लोग और अपने नबी को आखिरी नबी मानने वाले लोगों की जिंदगियों में हया होती है। क्यों? कि ईमान का बड़ा हिस्सा है हया, बड़ा हिस्सा है। क्योंकि आज हया चल रही है मोबाइलों पर, व्हाट्सएप पर, कि हिजाब के बारे में जिद हो गई, हिजाब के बारे में जिद हो गई। जिद नहीं, हिजाब के बारे में कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने करने अव्वल के जमाने से दे दी है। करने अव्वल के जमाने से हिजाब, हिजाब पर कामयाबी, हिजाब पर बरकत, हिजाब पर इज्जत, हिजाब पर सुकून, हिजाब, हिजाब पर राहत और हिजाब पर इज्जत उस वक्त से चैलेंज कर दिया है, करने अव्वल के जमाने से। रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में आपने ऐलान किया हिजाब की फजीलत, आज नहीं। ये तो हम पर पछतावा है, हम पर नदामत है, हम पर अफसोस है कि कॉलेज में रहने वाली बच्ची ने अपने ईमान का इजहार किया कि देखो ईमान कॉलेज में रहने और उसके जरिए से अल्लाह ताला ने उम्मत को सबक दिया कि इबरत हासिल करो ऐसी बच्चियों से। तुम तो माहौल में हो, तुम तो मस्जिदों में हो, तुम तो उलमा के दरमियान हो, तुम तो दीनदारी वाले माहौल के दरमियान हो, इसके बावजूद तुम कायम मिसाल कायम नहीं कर सकते और अपनी बेहयाई पर फखर आ रहा है। जब एक बच्ची कॉलेज में रह के अपने ईमान की किरण लोगों को दिखा रही, अल्लाह ताला उसके जरिए से काम ले रहा है, तो अल्लाह ने तो हमें माहौल दिया है, समझदारी दी है, ना समझ नहीं है, अकल दी है, बेअकल नहीं है, पागल नहीं है, कमजोर नहीं है, दीवाने नहीं है, मजनून नहीं है। हम लोग नुकसान को ना समझ सके ऐसे लोग नहीं है, अल्लाह का एहसान है, सही दिमाग दिया है।
बाकी अल्लाह ने इबरत की निशानियां रखी है पागल लोगों को, देखो अल्लाह ने पागल बनाया, किसी की ताकत नहीं है। उस अल्लाह का एहसान है जिसने मुझे और आपको समझदार बनाया, तो उस अल्लाह के एहसान के समझदारी का बदला ये कि हम नासमझी के काम करें। अल्लाह ने दीनदार बनाया, हम बेदीने के काम करें। अल्लाह ने माहौल में रखा, हम माहौल को बिगाड़े। ये नाशुक्री है, नेमत की नाशुक्री है। जितनी नाकदरी होगी, नाशुक्री होगी, जहालत में ज्यादती होगी, ये हयाई में ज्यादती होगी, उड़ियानियत में ज्यादती होगी। जितना शुक्र अदा किया जाएगा उड़ियानियत खत्म होगी। शुक्र क्या है, नेमत का शुक्र क्या है? हर नेमत को सही इस्तेमाल करना। सही इस्तेमाल उसको कहते हैं जिसके इस्तेमाल में अल्लाह और अल्लाह का रसूल राजी हो। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराजगी है तो ये सही इस्तेमाल नहीं है, गलत इस्तेमाल है, चाहे कोई जैसा भी रहे। नबुव्वत की अकल तक हमारी अकल नहीं पहुंच सकती, हमारी अकल खत्म होगी, उसके बाद नबुव्वत की अकल शुरू होगी। शुरुआत तो आगे कितनी ज्यादा अकल दी गई होगी नबी को, तो अल्लाह का एहसान है। और अल्लाह ताला ने ये सारी बातें कुरान और हदीस में वाज़ह तौर पर बताई है, ये कोई नई चीजें नहीं है। जैसे मैंने कहा कि 1400 साल पहले से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को हया का सबक सिखलाया, हिजाब का सबक सिखलाया, पर्दे का सबक सिखलाया। और अल्लाह ने आयत नाज़िल फरमाई, ये नबी जी तुम अपनी औरतों को कह दो कि पर्दे से रहे। अल्लाह अपने नबी से कहते हैं या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिक, ए नबी अपनी औरतों को कह दो पर्दे से रहे। फिर अल्लाह फरमाते हैं ए नबी अपनी बेटियों को कह दो पर्दे से रहे। वह बना दी। फिर अल्लाह फरमाते हैं ए नबी जी उम्मत की औरतों को कह दो कि सब पर्दे से रहे। और ये बात तुम्हारे लिए अच्छी है, ये बात तुम्हारे लिए अच्छी है। अल्लाह अपने बंदे बंदियों की कामयाबी चाहता है, नाकामी नहीं चाहता। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह का इरादा ऐसा नहीं है कि अपने बंदे बंदियों के साथ और अपने बंदे बंदियों को तंगी में डाले, ये अल्लाह का इरादा नहीं। अल्लाह चाहते हैं कि अपने बंदों के साथ आसानी का मामला करें। अल्लाह तंगी नहीं चाहते अपने बंदों के लिए, परेशानी में डालना नहीं चाहते। ये तो लोग अपने रब अपने नबी की बातों से दूर हो गए और की बातें ले ली तो खुद तंगियों में जाते, अल्लाह नहीं चाहते, इससे दूर हो गए, अच्छी नहीं लगती। हालांकि जमीन आसमान का मालिक कहता है मैंने तुम्हारे लिए अच्छाइयां चाहिए, अच्छाइयां, और हमें वो अच्छाइयां पसंद नहीं है। इसके लिए ये पैगाम है उम्मत के मर्दों को कि उम्मत के मर्द बाहया बने तो उनकी औरतें बाहया बने, उम्मत के मर्द बादब बने तो उनकी औरतें बादब बने। जब हमें हया नहीं है तो हमारी औरतों का क्या होगा? जैसे मैंने बताया कि हया खाली आंखों में नहीं है, हया खाली पर्दे में नहीं है, हया खाली गाली ना बोलना ये नहीं है, हया हर चीज में है। जुबान के बोलों में हया है, आंखों के देखने में हया है, लेन देन में हया है, रहन सहन में हया है, एक दूसरों के साथ बर्ताव में हया है, ज्यादती ना हो, और अपने रब की जितनी इबादतें करते हैं और नबी की जितने तरीके हमारी जिंदगी में है ये सारे तरीके हया के साथ हो, हया बेबाकी के साथ ना हो। बेबाकी पसंद नहीं है अल्लाह को, बेबाक आदमी अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है, किताबों में। इसलिए अपनी जिंदगी को बाहया बना रहे ताकि हमारी औरतों में हया,
अपने औरतों की खबर ले, अपने बच्चियों की खबर ले, और खाली हया के बारे में नहीं, घर के कामकाज और घर के कामकाज के साथ साथ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुकूक बताए हैं, जो बातें बताई है, जो तरीके बताई है, अपनी जिंदगी में बसाएं, अपने घर की औरतों में भी इसकी याद दहानी हो, मुजाकरा हो। जैसे शादियों के मौके पर वो सारी बातें होते हैं बगैर याद दिलाए, ये तो हमेशा के लिए है, ये तो काम आने वाली है। इसके लिए हया को आम करे, अदब को आम करे, ताकि ओरियानियत खत्म हो, बेशर्मी खत्म हो। हया को आम होने में कोई मददगार न बने, वरना हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अपने घर की हालत खबर होगी बेहयाई की, बेशर्मी की, उसे जन्नत की खुशबू से महरूम कर दिया जाएगा, खबर होगी इसके बावजूद न रोकेगा तो। हदीस में जिसका खुलासा मुख्तसर हदीस में बताया, वो दयूस होगा, जो भी दयूसी का अमल करेगा वो जन्नत की खुशबू से, जन्नत के दाखले से महरूम रहेगा। दयूस की बड़ी तफसील है, किसे कहते हैं दयूस। मैं नहीं कहता कि कोई होगा दयूस, लेकिन दयूस पढ़ो के दयूस किसे कहते हैं, पूछो लोगों से, उलमा से पूछो कि दयूस की क्या क्या बातें दयूसी में शामिल है। दयूस बहुत बुरा लफ्ज है, नहीं कहना चाहिए, लेकिन एक इशारा करता हूं कि अपने घर की खबर लो। जैसे बहनों में, बच्चियों में, औलाद में खाना नहीं है, भूख है, ईद आ गई, कपड़े नहीं है, और सोने सर्दी का सामान नहीं है, गर्मी में गर्मी का सामान नहीं है, तो टेंशन है, फिकर है। ये तो आखिरत की कामयाबी का सामान है, अगर ये नहीं दोगे तो आखिरत में नाकाम हो जाएगी मेरी बेटियां, मेरी बच्चियां, मेरी बहनें, मेरी बाएं, मेरी माएं, क्या करो। आखिरत के लामहदूद जिंदगी की कामयाबी की फिक्र नहीं है, चंद दिनों की कामयाबी की फिक्र है, और ये कामयाबी नहीं है, ये तो क्या बताओ, बेचैनियां है, बेचैनियां और बेइज्जतियां है, बेइज्जतियां, इज्जत नहीं मिलेगी, बेइज्जत हो जाओगे, इज्जत नीलाम हो जाएगी। इसके लिए हर एक नियत करे, इरादा करे कि दीन की बातों को अपनी जिंदगी में लाने की कोशिश करेंगे, फिक्र करेंगे, और हमारी जिंदगी में आएगी तो हमें फिक्र होगी, मेरी बेटियां भी जन्नत में जा रही, मेरी बच्चियां भी, मेरी माएं भी, मेरी औरतें भी। तो इसके बाद अपने घर में शुरुआत करें कि मेरी बच्चियों में क्या कमी है, इसमें क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, क्या जातियां आ गई, क्या नापरिमानियां आ गई, क्या लानत वाली बातें आ गई, फरिश्तों की बद्दुआ की बातें और तरतीब और कदम क्या आ गए, जो हमेशा 24 घंटे फरिश्ते मेरे घर में लानत भेजते हैं, ऐसे तरीके क्यों आ गए, कैसे आ गए, क्या मुझे खबर नहीं है। हर चीज की खबर है, इसकी खबर नहीं है घर की। इसके लिए नियत करे, इरादे करे कि एक एक चीज, एकदम सब चीजें नहीं आएगी, एक एक चीज, लेकिन दुआओं से, सदका से, फिक्र से, समझाने से, नसीहत से, हमदर्दी से, मोहब्बत से, अच्छे अंदाज से, नरम दिली से इसको कवर करे, आहिस्ता आहिस्ता, ज्यादा आजादियां ना दिला रहे, अपने मेहनत की कमाई ऐसे खुराफात में ना फैला रहे, ऐसे खुराफात में ना खर्च कर, वरना खुश होगी तो क्या करोगे। अल्लाह हम सब को अमल करने की तौफीक नसीब करता, कोई सबों में दर्द हो, बाहर वाले साथी जुम्मा में याद दिलाया जाता।